कॉफ। कॉफ शब्द का हिंदी में अर्थ होता है खांसी। इस शब्द का प्रोनाउंसिएशन होता है कॉफ, कॉफ। रात में ब्रश करो, फिर अच्छी नींद लो। सुबह उठो, पानी गर्म करो, उसमें नींबू डालो और थोड़ा सा काला नमक डालो और उसे रोज पियो। कोल्ड एंड कॉफ से बहुत दूर रहोगे।